हाय दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, अब हम बात करेंगे बहुत पॉपुलर, बहुत ज्यादा इस्तेमाल होने वाला टैबलेट चेस्टान कोल्ड टैबलेट के बारे में हम बात करेंगे दोस्तों। फुल रिव्यू करेंगे, यानी किन समस्याओं को दूर करने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं, इसके डोसेज क्या है, इसके साइड इफेक्ट्स क्या है, इस बारे में हम बात करेंगे दोस्तों। फुल रिव्यू करेंगे दोस्तों। हम अपना डिस्कशन शुरू करने से पहले मैं आप सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर आए हैं तो जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास वाले बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि मेडिसिन के मुताबिक, स्किन केयर के मुताबिक हमारे आने वाले हर वीडियो आप देख सके। चलिए दोस्तों, हम अपना डिस्कशन शुरू करते हैं। सबसे ज्यादा कॉमनली ये चेस्टान कोल्ड टैबलेट का इस्तेमाल, उपयोग सर्दी खांसी के लिए होता है और बुखार के लिए होता है। बुखार के कारण आने वाले बॉडी पेन्स के लिए भी होता है दोस्तों, और एलर्जी की समस्या को दूर करने के लिए और एलर्जी के कारण होने वाले स्किन रैशेस को दूर करने के लिए, खुजली के लिए और रनिंग नोज के लिए भी होता है, वाटरी आइज के लिए भी होता है। अगर आपकी नाक बंद हुई है तो उस नाक को ओपन करने के लिए, खोलने के लिए भी इसका इस्तेमाल होता है दोस्तों। बहुत बढ़िया टैबलेट है, बहुत जाना माना टैबलेट है दोस्तों, बहुत चलता है टैबलेट दोस्तों। इसके डोज के बारे में अगर हम बात करेंगे तो जिसकी उम्र 12 साल से ज्यादा है वो इसको सुबह शाम इस्तेमाल कर सकता है दोस्तों। जरूरत के मुताबिक इसको 3 मरतबा भी ले सकता है दोस्तों, सुबह शाम दोपहर में भी ले सकता है। जिसकी उम्र 12 साल से कम है, 5 साल से ज्यादा है, वो इसको हाफ टैबलेट ले सकता है दोस्तों। इसकी साइड इफेक्ट के बारे में अगर हम बात करेंगे तो बहुत रेयरली, बहुत कम कुछ साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं दोस्तों। वो है, आपको सांस लेने में थोड़ी बहुत मुश्किल हो सकती है, आपके फेस के ऊपर सूजन आ सकता है, या एलर्जिक रिएक्शन हो सकती है, या नोसिया का प्रॉब्लम हो सकता है, या सर दर्द हो सकता है, या पेट में दर्द हो सकता है, या आपको कब्ज का प्रॉब्लम हो सकता है दोस्तों, या आप मुंह सूख जा सकता है, यानी मौत के अंदर ड्राइनेस आ सकती है दोस्तों। इस तरह कुछ साइड इफेक्ट है, बहुत रेयरली देखा जाता है दोस्तों। इसके इसके अंदर इस्तेमाल होने वाले मेडिसिन के बारे में अगर हम बात करेंगे तो इसके अंदर इस्तेमाल हुआ है दोस्तों सिट्रीजन डाइहाइड्रोक्लोराइड, इसके अंदर इस्तेमाल हुआ है दोस्तों 5 mg इस्तेमाल हुआ है, जो एक एंटी हिस्टामिन मेडिसिन है दोस्तों, यानी एलर्जी के लिए, सर्दी खांसी के लिए, खुजली के लिए, स्किन रैशेस के लिए बहुत बढ़िया मेडिसिन है दोस्तों। और इसके अंदर इस्तेमाल होने वाला जो दूसरा मेडिसिन है दोस्तों वो है पेनिलप्रिन हाइड्रोक्लोराइड, इस्तेमाल हुआ है दोस्तों 10 mg, एक नसल डिकंजेस्ट मेडिसिन है, यानी अगर आप बंद नाक को खोलने के लिए इसका इस्तेमाल होता है दोस्तों। और इसके अंदर इस्तेमाल होने वाला दूसरा मेडिसिन है दोस्तों पैरासिटामोल के बारे में अब हम सब जानते हैं दोस्तों, बुखार के लिए और बुखार के कारण आने वाले बॉडी पेन्स के लिए बहुत बढ़िया मेडिसिन है दोस्तों। आखिर में मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा, आप कोई भी मेडिसिन, कोई भी दवाई इस्तेमाल करने से पहले जरूर आप अपने डॉक्टर की सलाह के मुताबिक इस्तेमाल कीजिए दोस्तों। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाय, सी यू, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग।